जय श्री राम, जय सिया राम। श्री रामचरितमानस जी का अयोध्या कांड पाठ। सकल सुरासुर जुरहि जुझारा, राम ही समरना जीत निहारा। का आचरजु भरतु अस करहि, नहीं बिसबेली अमिय फल फरहि। संपूर्ण देवता और दैत्य वीर जुट जाएं तो भी श्री राम जी को रण में जीतने वाला कोई नहीं है। भरत जी ऐसा कर रहे हैं, इसमें आश्चर्य ही क्या है। विष की बेलें अमृत फल कभी नहीं फलती। अस विचारी गुहु ज्ञाति सन कहेऊ, सजग सब होहु हथ वासहु बोरहु। तरनी कीजिए घाटा रोहु। ऐसा विचार कर गुहु निषाद राज ने अपनी जाति वालों से कहा कि सब लोग सावधान हो जाओ। नावों को हाथ में कब्जे में कर लो, फिर उन्हें डुबा दो तथा सब घाटों को रोक दो। होहु संजोइल रोकहु घाटा, टाठहु सकल मरै कै ठाटा। सन्मुख लोहो भरत सन लेऊं, जियत न सुरसरी उतरन देऊं। सुसज्जित होकर घाटों को रोक लो और सब लोग मरने के साज सजा लो, अर्थात भरत से युद्ध में लड़कर मरने के लिए तैयार हो जाओ। मैं भरत से सामने यानी मैदान में लोहा लूंगा, मुठभेड़ करूंगा और जीते जी उन्हें गंगा पार न उतरने दूंगा। समर मरनु पुनि सुर सरि तीरा, राम काजू छन भंगु शरीरा। भरत भाई नृप मैं जन नीचू, बड़े अभाग असी पाइयै मीचू। युद्ध में मरण, फिर गंगा जी का तट, श्री राम जी का काम और क्षणभंगुर शरीर जो चाहे जब नाश हो जाए। भरत श्री राम जी के भाई और राजा, उनके हाथ से मरना और मैं नीच सेवक बड़े भाग्य से ऐसी मृत्यु मिलती है। स्वामी काज करिहूँ रनरारी, जस धवलहूँ भुवन दस चारी। तजहूँ प्राण रघुनाथ निहोरे, दूहूँ हाथ मुद मोदक मोरे। मैं स्वामी के काम के लिए रण में लड़ाई करूँगा और 14 लोकों को अपने यश से उज्ज्वल कर दूंगा। श्री रघुनाथ जी के निमित्त प्राण त्याग दूंगा। मेरे तो दोनों ही हाथों में आनंद के लड्डू हैं, अर्थात जीत गया तो राम सेवक का यज्ञ प्राप्त करूंगा और मारा गया तो श्री राम जी की नित्य सेवा प्राप्त करूंगा। साधु समाज न जाकर लेखा, राम भगत महु जासु न रेखा। जाएं जियत जग सो मही भारू, जननी जोबन बिटप कुठारू। साधुओं के समाज में जिसकी गिनती नहीं और श्री राम जी के भक्तों में जिसका स्थान नहीं, वह जगत में पृथ्वी का भार होकर व्यर्थ ही जीता है। वह माता के यौवन रूपी वृक्ष के काटने के लिए कुल्हाड़ा मात्र है। विगत विषाद निषाद पति सबहि बढ़ाई उछाहु, सुमिरि राम मागेउ तुरत तरकस धनुष सनाहु। इस प्रकार श्री राम जी के लिए प्राण समर्पण का निश्चय करके निषाद राज विषाद से रहित हो गया और सबका उत्साह बढ़ाकर तथा श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके उसने तुरंत ही तरकस धनुष और कवच मांगा। बेगहु भाइयहु सजहु संजोऊ, सुनी कदराई न कोऊ। सुनी रजाई कदराई न कोऊ, भले ही नाथ सब कहीं सहर्षा, एक कहीं एक बढ़ावई करसा। उसने कहा, हे भाइयों जल्दी करो और सब सामान
सजाऊं। मेरी आज्ञा सुनकर कोई मन में कायरता न लावे। सब हर्ष के साथ बोल उठे, हे नाथ बहुत अच्छा, और आपस में एक दूसरे का जोश बढ़ाने लगे। चले निषाद जोहारी जोहारी, सूर सकल रन रुचई रारी, सुमिरी राम पद पंकज पनहि, भांति बांधी चढ़ाइन धनहि। निषाद राज को जोहार कर करके सब निषाद चले। सभी बड़े शूरवीर हैं और संग्राम में लड़ना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों की ज्योतियों का स्मरण करके उन्होंने भाथियाँ छोटे छोटे तरकश बांधकर धनुइयों छोटे छोटे धनुषों पर प्रत्यंचा चढ़ाई। अंगरी पहरी कूड़ी सिर धरहीं, फरसा बांस सेल सम करहीं। एक कुशल अति ओढ़न खांडे, कूदहीं गगन मनहु छिति छांडे। कवच पहनकर सिर पर लोहे का टोप रखते हैं और फरसे भाले तथा बर्छी सीधा कर रहे हैं, सुधार रहे हैं। कोई तलवार के वार रोकने में अत्यंत ही कुशल है। वे ऐसे उमंग में भरे हैं मानो धरती छोड़कर आकाश में कूद रहे हों। निज निज साजो समाजो बनाई, गुहु राउ तही जो हारे जाई। देखी सुभट सब लायक जाने, लै नाम सकल सन्माने। अपना अपना साज समाज लड़ाई का सामान और दल बनाकर उन्होंने जाकर निषाद राज गुहू को जोहार की। निषाद राज ने सुंदर योद्धाओं को देखकर सबको सुयोग्य जाना और नाम ले लेकर सबका सम्मान किया। भाइयों लावहु धोख जनी आजू काज बड़ मोही, सुनी सरोष बोले सुभट वीर अधीर न होही। उसने कहा, हे भाइयों धोखा न लाना, अर्थात मरने से न घबराना। आज मेरा बड़ा भारी काम है। यह सुनकर सब योद्धा बड़े जोश के साथ बोल उठे, हे वीर अधीर मत हो। राम प्रताप नाथ बल तोरे, करहीं कटकु बिनु भट बिनु घोरे। जीवत पाऊ न पाछे धरही, रुंड मुंड में मेदिनी करही। हे नाथ श्री रामचंद्र जी के प्रताप से और आपके बल से हम लोग भरत की सेना को बिना वीर और बिना घोड़े की कर देंगे। एक एक वीर और एक एक घोड़े को मार डालेंगे। जीते जी पीछे पांव न रखेंगे। पृथ्वी को रुंड मुंडमयी कर देंगे। सिरों और धड़ों से छा देंगे। दीख निषाद नाथ भल टोलू, कहेऊ बजाऊ जुजाऊ ढोलू। एतना कहत छींक भई बाएं, कहेऊ सगुनहि खेत सुहाए। निषाद राज ने वीरों का बढ़िया दल देखकर कहा, जुझाऊं लड़ाई का ढोल बजाऊं। इतना कहते ही बाईं ओर छींक हुई। शकुन विचारने वालों ने कहा कि खेत सुंदर है, जीत होगी। बूढ़ू एकू कह सगुन विचारी, भरतई मिलिए न होही रारी। रामहि भरतु मनावन जाहि, सगुन कहई अस बिगरहु नाही। एक बूढ़े ने शकुन विचार कर कहा, भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री रामचंद्र जी को मनाने जा रहे हैं। शकुन ऐसा कह रहा है कि विरोध नहीं है। सुनी गुहू कहई नीक कह बूढ़ा, सहसा करी पछिताहि विमूढ़ा। भरत स्वभाव सीलु बिनु बूझे, बड़ी हित हानि जानी बिनु जूझे। यह सुनकर निषाद राज गुहू ने कहा, बूढ़ा ठीक कह रहा है। जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते हैं। भरत जी का शील स्वभाव बिना समझे और बिना जाने
युद्ध करने में हित की बड़ी हानि है। गहु घाट भट समीटी, सब लेऊं भरम मिली जाई। बूझी मित्र अरि मध्य गति, तस तब करेऊं आई। अतएव हे वीरों, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो। मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लेता हूँ। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का या उदासीन का, यह जानकर तब आकर वैसा उसी के अनुसार प्रबंध करूँगा। लखब स्नेहु सुभाएं सुहाएं, बैरु प्रीति नहीं दुरई दुराएं। असकही भेंट संजोवन लागे, कंद मूल फल खगमरग मागे। उनके सुंदर स्वभाव से उनके स्नेह को पहचान लूँगा। वैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद मूल फल पक्षी और हिरण मंगवाए। मीन पीन पाठीन पुराने भरी भरी भार कहारन आने। मिलन साजू सजी मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन शुभ पाए। कहार लोग पुरानी और मोटी पहिना नामक मछलियों के भार भर भर कर लाए। भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शकुन मिले। देखी दूरी ते कही निज नामू, किन्ह मुनि सही दंड प्रणामू। जानी राम प्रिय दीनी हसीसा, भरते ही कयऊ बुझाई मुनीसा। निषाद राज ने मुनिराज वशिष्ठ जी को देखकर अपना नाम बतलाकर दूर ही से दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ जी ने उसको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत जी को समझाकर कहा कि यह श्री राम जी का मित्र है। राम सखा सुनि सदनु त्यागा, चले उतरी उमगत अनुरागा। गाऊं जाति गुहु नाम सुनाई, कीनह जोहारू माथ मही लाई। यह श्री राम का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमंगते हुए चले। निषाद राज गुहू ने अपना गांव जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार की। करत दंडवत देखी ते ही, भरत लीन्ह उर लाई। मनहु लखन सन भेंट भई, प्रेमु न हृदय समाई। दंडवत करते देख कर भरत जी ने उठकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेंटत भरतु ताही अति प्रीति, लोग सिहाही प्रेम करीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराही ते ही बरसही फूला। भरत जी गुहू को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं। प्रेम की रीति को सब लोग सिहा रहे हैं, ईर्ष्यापूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उसकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। लोक वेद सब भांति ही नीचा, जासु छहा छुई लेई सईचा। ते ही भरी अंक राम लघु भ्राता, मिलत पुलक परिपूरित गाता। वे कहते हैं जो लोक और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद से अंकवार भरकर हृदय से चिपटाकर श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेम व शरीर में पुलकावली से परिपूर्ण हो मिल रहे हैं। राम राम कही जे जमुहाहि, तिन्हि न पाप पंज समूहाहि। यह तव राम लाई उर्लीना, कुल समेत जगु पावन कीना। जो लोग राम राम कहकर जम्हाई लेते हैं, अर्थात आलस्य में भी आलस्य से भी जिनके मुंह से राम नाम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह कोई भी पाप उनके समान नहीं आते। फिर इस गुहू को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से लगा लिया
और कुल समेत इसे जगत पावन, जगत को पवित्र करने वाला बना दिया। करम नाश जलु सुरसरी परई, तेहि को कहऊ शीस नहीं धरई। उल्टा नामु जपत जग उजाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। कर्मनाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, मिल जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम मरा मरा, जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्मा के समान हो गए। स्वपच सबर खस जमन जड़ पावर, कोल की रात रामो कहत पावन, परम होत भुवन विख्यात। मूर्ख और पामर, चांडाल, शबर, खस, यवन, कोल और किरात भी राम नाम कहते ही परम पवित्र और त्रिभुवन में विख्यात हो जाते हैं। नहीं अचिरजु जुग जुग चली आई, के ही न दीन्ही रघुबीर बढ़ाई। राम नाम महिमा सुर कहें, सुनी सुनी अवध लोग सुख लहें। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है, युग युगांतर से यही रीति चली आ रही है। श्री रघुनाथ जी ने किसको बड़ाई नहीं दी। इस प्रकार देवता राम नाम की महिमा कर रहे हैं, कह रहे हैं और उसे सुन सुनकर अयोध्या के लोग सुख पा रहे हैं। राम सकहि मिली भरत सह प्रेमा, पूछी कुशल सुमंगल खेमा। देखी भरत कर सीलु सनेहु, भा निषाद ते ही समय बिदेहु। राम सखा निषाद राज से प्रेम के साथ मिलकर भरत जी ने कुशल मंगल और क्षेम पूछी। भरत जी का शील और प्रेम देखकर निषाद उस समय विदेह हो गया। प्रेम मुग्ध होकर देह की सुध भूल गया। सकुच स्नेहु मोदु मन बाढ़ा, भरते ही चितवत एक टक ठाड़ा। धरी धीरजु पदबंदी बहोरी, विनय सह प्रेम करत कर जोरी। उसके मन में संकोच, प्रेम और आनंद इतना बढ़ गया कि वह खड़ा खड़ा टकटकी लगाए भरत जी को देखता रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों की वंदना करके प्रेम के साथ हाथ जोड़कर विनती करने लगा। कुशल मूल पद पंकज पेखी, मैं तिहु काल कुशल निज लेखी। अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे, सहित कोटि कुल मंगल मोरे। हे प्रभु, कुशल के मूल आपके चरण कमलों के दर्शन कर मैंने तीनों कालों में क्या चमक नहीं रहा भरत मंगल कुशल जान लिया। अब आपके परम अनुग्रह से करोड़ों कुलों पीढ़ियों सहित मेरा मंगल कल्याण हो गया। समुझी मोरी करतूती कुल प्रभु, महिमा जिय जोई। जो ना भजई रघुबीर पद, जग विधि वंचित सोई। मेरी करतूत और कुल को समझकर और प्रभु श्री रामचंद्र जी की महिमा को मन में देख विचार कर, अर्थात कहाँ तो मैं नीच जाति और नीच कर्म करने वाला जीव और कहाँ अनंत कोटि ब्रह्मांडों के स्वामी भगवान श्री रामचंद्र जी, पर उन्होंने मुझ जैसे नीच को भी अपने हेतु की कृपावश अपना लिया। यह समझकर जो रघुवीर श्री राम जी के चरणों का भजन नहीं करता, वह जगत में विधाता के द्वारा ठगा गया है। कपटी कायर कुमति कुजाति, लोक वेद बाहिर सब भांति। राम की न आपन जबहि ते, भयउ भुवन भूषण तबहि ते। मैं कपटी कायर कुबुद्धि और कुजाति हूँ और लोक वेद दोनों से सब प्रकार से बाहर हूँ, पर जब से श्री रामचंद्र जी ने मुझे अपनाया है तभी से मैं विश्व का भूषण हो गया हूँ। देखी प्रीति सुनी विनय सुहाई, मिलेउ बहोरी भरत लघु भाई। कही निषाद निज नाम सुबानी, सादर सकल जो हारी रानी। निषाद राज की प्रीति को देखकर और सुंदर विनय सुनकर फिर भरत जी के छोटे भाई शत्रुघ्न जी उससे मिले। फिर निषाद ने अपना नाम ले लेकर सुंदर नम्र और मधुर वाणी से
सब रानियों को आदरपूर्वक जोहार की। जानी लखन सम देहि असीसा जियहु, सुखी सह लाख बरिसा। निरखी निषादु नगर नर नारी, भय सुखी जनु लखनों निहारी। रानियां उसे लक्ष्मण जी के समान समझकर आशीर्वाद देती हैं कि तुम 100 लाख वर्षों तक सुखपूर्वक जियो। नगर के स्त्री पुरुष निषाद को देखकर ऐसे सुखी हुए मानो लक्ष्मण जी को देख रहे हों। कहीं लहेउ एहि जीवन लाहु, भेटेउ राम भद्र भरि भाहु। सुनि निषादु निज भाग बढ़ाई, प्रमुदित मन लई चलेउ लेवाई। सब कहते हैं कि जीवन का लाभ तो इसी ने पाया है जिसे कल्याण स्वरूप श्री राम चंद्र जी ने भुजाओं में बांधकर गले लगाया है। निषाद अपने भाग्य की बड़ाई सुनकर मन में परम आनंदित हो सबको अपने साथ लिवा ले चला। सनकारे सेवक सकल चले स्वामी रुख पाई, घर तर उतर सरबाग बनवास बनाएन जाई। उसने अपने सब सेवकों को इशारे से कह दिया। वे स्वामी का रुख पाकर चले और उन्होंने घरों में, वृक्षों के नीचे, तालाबों पर तथा बगीचों और जंगलों में ठहरने के लिए स्थान बना दिए। श्रृंगवेरपुर भरत दीख जब, भे स्नेह सब अंग शिथिल तब। सोहत दिए निषाद ही लागू, जनु तनु धरे विनय अनुरागु। भरत जी ने जब श्रृंगवेरपुर को देखा तब उनके सब अंग प्रेम के कारण शिथिल हो गए। वे निषाद को लाग दिए अर्थात उसके कंधे पर हाथ रखे चलते हुए ऐसे शोभा दे रहे हैं मानो विनय और प्रेम शरीर धारण किए हों। एही विधि भरत सेनु सबु संगा, देखी जाई जग पावनी गंगा। राम घाट कहाँ कीन्ह प्रणामु, भा मनु मगनु मिले जनु रामु। इस प्रकार भरत जी ने सब सेना को साथ में लिए हुए जगत को पवित्र करने वाली गंगा जी के दर्शन किए। श्री राम घाट को जहाँ श्री राम जी ने स्नान संध्या की थी प्रणाम किया। उनका मन इतना आनंद मग्न हो गया मानो उन्हें स्वयं श्री राम जी मिल गए हों। करहि प्रणाम नगर नर नारी, मुदित ब्रह्म में बारी निहारी। करी मजनू मांगहि कर जोरी, रामचंद्र पद प्रीति न थोरी। नगर के नर नारी प्रणाम कर रहे हैं और गंगा जी के ब्रह्म स्वरूप जल को देख देख कर आनंदित हो रहे हैं। गंगा जी में स्नान कर हाथ जोड़कर सब यही वर मांगते हैं कि श्री रामचंद्र जी के चरणों में हमारा प्रेम कम न हो अर्थात बहुत अधिक हो। भरत कहेउ सुर सरी तब रेनु, सकल सुखद सेवक सुर धेनु। जोरी पानी बर मांगहु एहु, सिय राम पद सहज स्नेहु। भरत जी ने कहा, हे गंगे, आपकी रज सबको सुख देने वाली तथा सेवक के लिए तो कामधेनु ही है। मैं हाथ जोड़कर यही वरदान मांगता हूँ कि श्री सीताराम जी के चरणों में मेरा स्वाभाविक प्रेम हो। जय श्री राम, जय सिया राम, जय जय राम। श्री सीताराम जी के चरणों में सबको खूब भक्ति, सबकी भक्ति फूले फले। अगर कैकेयी माता ने राज सुख मांगा, भरत के लिए राज सुख मांगा, महलों में रही,
तो सुख कहाँ था? अगर वहाँ वन में क्यों गई श्री राम जी के पास? क्योंकि जहाँ राम जी वहीं सच्चा सुख। जय श्री राम, जय सिया राम। श्री रामचरितमानस जी की जय।